और यहाँ देखो इस तरीके से बहुत सारे रैक यहाँ मैन्युफैक्चरिंग होती है। तो बहुत सारे स्टॉक यहाँ रखा हुआ आप देखिए। फ्लोटिंग मशीन है, ये जो शीट का जो है ना बिल्डिंग वगैरह जो होती है, अभी होल्ड करने वाला देखिएगा। ये देखो पंचिंग कर दिया। नमस्कार दोस्तों, आपको सुपरमार्केट ग्रोसरी वगैरह के लिए जो रैक्स होती है वो कहाँ प्रोडक्शन होती है बेसिकली, ये जो देखिए दोस्तों, ये तमिलनाडु में बेसिकली तमिलनाडु में त्रिची में है हमने भी। और ये जो फैक्ट्री आपने देखी दोस्तों, यहाँ से इसका बेस प्रोडक्शन होती है, यानी प्रैक्टिकली यहाँ से इसका मैन्युफैक्चरिंग होती है। और हमें और आपको जानना ये जरूरी है दोस्तों, इसका प्राइस क्या हो सकता है। यानी हमसे हमारे पास जो आती है, कई सारे डीलर के पास है ना घूम घूम के आती है, तो लेकिन आपको हमने एग्जैक्टली प्राइस दे देंगे दोस्तों यहाँ से, और कौन सा गेज में प्रोडक्शन होती है और पाउडर कोटिंग वगैरह किस तरीके से करती है, सारे सब कुछ। और इसका मशीनरीज वगैरह देखिए दोस्तों, है ना, यहाँ इसका मैन्युफैक्चरिंग है। हम इसका जो ऑनर है यानी इसका जो फाउंडर है उससे भी मिलती है और हमने इसके पूरे जानकारी ले लेते हैं। चलिए, तो इसका जो फाउंडर एंड सीईओ मिस्टर मुश्ताक जी हमारे साथ में है। नमस्ते, वेलकम टू अवर चैनल। और यहाँ देखो इस तरीके से बहुत सारे रैक यहाँ मैन्युफैक्चरिंग होती है। इसका जो हेवी मशीनरीज वगैरह आपको सब कुछ दिखाई देती है। और नॉर्मली ये वाला जो रैक आपने देखिए दोस्तों, ये वाला जो देखिए, ये मोस्टली ऑफिस का जो शेल्फ के लिए जो रैक होती है, ये कई सारे कलर में भी होती है। देखिए इसका प्राइसिंग कैसा, इसका प्राइसिंग किस तरीके से होता है? फिट 32 to 35. 32 रुपीस अप्रोक्सीमेट। Maximum starting range 32. Up to 35 per feet. per feet. For example, this is how many feet? 6 feet. 6 feet means 180 rupees. Yeah, 1 inch. This is 2 mm, right? Yeah, 2 mm. 2 mm slotted channel। और इसका ऊपर जो है उसका सपोर्ट आती है इस तरीके से, वो वाला सपोर्ट आती है। चलिए हमें और थोड़ा सपोर्ट दिखाओ। इस तरीके से डिफरेंट सपोर्ट्स आती है इसको ऊपर शेल्फ लगाने के लिए। और इसका कई सारे साइजेस का अवेलेबल है। अब थोड़ा इधर आ जाइए, ये देखो कई सारे साइजेस का अवेलेबल है। 4 feet into 4 into 1.5. 1.5 thickness? Thickness, this is 1 mm. 1 mm. This is starting range, 1 mm. 1 mm starting range. How much this cost one sheet? One shelf 450. 450 rupees. Including GST everything? Yeah, including GST. 450 rupees है दोस्तों। This is 4 feet, huh? 4 feet, yeah. 4 feet into 1.5 feet का है। Standard size. Standard size। Three ये standard मोस्टली कौन सा बिजनेस के लिए यूज होते हैं? Which business it is using? Mostly office or office, home, warehouse, warehouses and all. grocery shop. Small sizes also is there. This is 3 feet. 3 feet into 1 feet. How much it is? This is 300. 300 rupees. Also 1 mm. 1 mm. 1 mm thickness वाला है दोस्तों। 3 feet into 1.5. 3 into 1.25. 1.2? 25. 1.25. 1.25. 1.5. 1.5. Same 4 into 1. 4 into 1.25. 4 into 1.5. I like that. अच्छा, ये प्राइसिंग? This is the 375. 375. Including GST everything. With GST. ये powder coat or normal spray paint? Normal spray paint. So corrosion will not be there. Yeah. This is powder coating. Okay. This will be powder. You can see the shining and perfect quality. Okay. This is powder coating basically. Powder coating price is more or? Yeah, price is more. This 3 into 1 powder coating will be 460. 460. Yeah. More than spray painting. Spray painting. Okay. तो बहुत सारे स्टॉक यहाँ रखा हुआ आप देखिए, है ना, आपका जो सपोर्टिंग के लिए बहुत सारे। और ये एक्चुअली देखो इस तरीके से शीट में आती है। देखिए Raw material for angles. ये रॉ मटेरियल से पूरा वो डिफरेंट स्टाइल का मतलब शीट अवेलेबल है। This thickness will be same as the sheet. Okay, 2 mm. Yeah, same 2 mm. This raw material also 2 mm. 2 mm. But this is for heavy duty. Heavy duty. Heavy duty. This is my standard size thickness. Heavy duty. Yeah. And same thickness I will be using panel also. Okay. With this thickness, I will do this panel. Same panel है। तो हमने इसका प्रोडक्शन वाला एक बार देखेंगे दोस्तों। चलिए, क्या इसका कटिंग होता है क्या? Yeah, cutting machine. This 8 feet cutting machine and 10 feet cutting machine. Okay. ये हमने उठा नहीं सकता भाई, वो तो वजन है इसका। ये मोस्टली फैक्ट्रीज के लिए यूज। Yeah, heavy, more than 200 kg, 400 kg. तो मिश्रण पार्ट्स वगैरह वगैरह। Yeah.
अच्छा अच्छा machine It parts can be used for building construction also. कंस्ट्रक्शन मटेरियल Yeah, अच्छा कंस्ट्रक्शन का जो सपोर्ट yeah, कंक्रीट support सपोर्ट same. अच्छा अच्छा This angle is a 2.5 thickness. अच्छा 2.5 Yeah, using only for this thickness panels. ओके समझ गए ये स्लोटिंग कहाँ से करता है Yeah, slotting. Slotting where Different slotting. ये तो बहुत भारी है Different slotting. हाँ ये साइज तो स्लोटिंग ये डिफरेंट है ये डबल बोल्ट मेरे ख्याल से लगा सकता है Heavy. You can load Heavy up duty. 200 kg in this angle. अच्छा Our single panel. फ्लोटिंग कहाँ करता है मैंने दिखेंगे ये वाला सब मिशनरी से दोस्तों ये वगैरह कटिंग वगैरह जो भी करता है चलिए स्लोटिंग मशीन भी एक बार हमने देखेंगे ये उसका स्लोटिंग मशीन है Fully manual method. हाँ No automatic. Fully manual. Full manpower. ये जो सीट का जो है ना बिल्डिंग वगैरह जो होती है बहुत हेवी मशीन है तो ये जो है आपको ये जो कॉर्नर है ना जी होल मारने के लिए जो मशीन है ये हॉर्नर ये ना इधर से जो होल मार देते हैं ये ना उसमें अभी होल नहीं है अभी होल करने वाला देखिएगा ये देखो पंचिंग कर दिया है ना चारों कॉर्नर को पंच मार देता है और इधर देखो आपको पेंटिंग की फैक्ट्री है पेंटिंग ये यहाँ पेंटिंग होता है दोस्तों देखिए ये पैनल और ये जो मतलब ये जो स्लॉटेड चैनल वगैरह सब पेंटिंग करता है और पाउडर कोटिंग मैकेनिज्म Other industry. पाउडर कोटिंग बाहर से करती है और बाकी डायरेक्ट पेंटिंग वगैरह सब कुछ यहाँ से करता है अच्छा ये तो फिनिश्ड प्रोडक्ट यहाँ आता है देखिए There are different sizes from 2 feet, 3 feet, 5 feet, 6 feet, 7 feet, 8 feet, 9 feet, 10 feet. 10 feet that one huh? 10 feet. This is This is 7 feet. 7 feet Yeah, 7 feet per feet approximately 30-35 rupees Yeah, 32 is for bulk orders. yeah For retail orders, 35. 35 like that पर फीट को 32 से 35 रुपीस तक है दोस्तों इसका जो प्राइस पर फीट का जो आती है इसका जो चैनल ये चैनल सारे सपोर्ट होती है उसके बीच बीच में ये जो शेल्फ जो है बैठ जाती है चाय भी लेके आया हमारे लिए थैंक यू